हेलो गाइज, आज एक आया है प्रिंटर। जो बाइक का प्रिंटर मशीन होता है ना, जो हम बाइक में नाम लिखते हैं, जो वो मशीन है तो ख़राब हो गया था। तो मोबाइल के साथ साथ कोई भी ये भी कर लेते। तो एक्चुअली वो मेरा बाइक आया था इसलिए कर लिया। तो हम देखते, उसका एक प्रॉब्लम था, उसमें रेजिस्टेंस ख़राब हो गया था। तो हम रेजिस्टेंस को चेंज किया और उसका एक ट्रांसमीटर भी था, ट्रांसमीटर भी चेंज किया। तो चेंज करने के बाद मदरबोर्ड को फिट किया। फिर आप देख सकते हैं आपके सामने ऑन हो गया। अभी वो देखते हैं, वो चेक करके काम भी करता है नहीं करता है। अभी देख सकते हैं उसका मोटर रोटेट हो रहा है, काम कर रहा है। थैंक्स फॉर